نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. محترم بھائیو اور معزز خواتین، فقہ الحج کا یہ سلسلہ آپ کی خدمت میں پیش کیا جا رہا ہے، اور اس سلسلے کا آج جو درس آپ کے سامنے پیش کیا جانا ہے وہ حج کی استطاعت کے تعلق سے ہے، جس کے بارے میں پچھلے ہفتے بھی بات آپ کے سامنے ذکر کی گئی تھی، اور آج اسی سلسلے کو آگے بڑھایا جائے گا. تو حج کی استطاعت یہی ایک شرط ہے جو کہ قرآن میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمائی ہے اور کہا ہے کہ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، کہ اللہ کے لیے لوگوں پر اللہ کے گھر کا جو ہے قصد کرنا اور حج کے لیے وہاں جانا یہ فرض ہے اس شخص کے حق میں جس کو کی استطاعت ہے. تو اس استطاعت کی شرح کرتے ہوئے بات آپ کے سامنے آئی تھی کہ بعض احادیث میں جو کی سب ضعیف ہیں، لیکن امت کا اس پر اجماع ہے کہ یہ استطاعت کیا ہے، الزاد والراحلہ، یعنی اس زمانے کے لحاظ سے جو سواری لوگوں کے پاس ہوتی تھی، تو اگر کسی کے پاس مکہ جانے کے لیے اور سفر کر کے وہاں تک پہنچنے کے لیے سواری کا انتظام ہے، اور زاد یعنی توشہ ہے، اتنا جو ہے پیسہ ہے، اتنا سامان ہے کہ وہ اپنا لے کر کے کھاتے پیتے چلا جائے گا، وہاں جا کر کے بھی کھاتا رہے گا اور اس کے لیے یہ کافی ہو جائے گا، اور اتنا گھر میں بھی ہے کہ اس کی واپسی تک گھر کے جن لوگوں کے نفقے کی ذمہ داری ہے اس کے اوپر، جن لوگوں کا خرچہ اسے برداشت کرنا ہے اور اسے ضروری ہے، اس کے اوپر ضروری ہے وہ، تو ان لوگوں کے خرچے کے لیے اتنا چھوڑ کر کے گھر میں جائے جب تک اس کی واپسی نہیں ہوتی ہے اس وقت تک کے لیے. تو یہ استطاعت ہے جس کا ذکر قرآن میں کیا گیا ہے. اسی استطاعت کے تعلق سے بات چل رہی تھی، اور آج کے حالات کے لحاظ سے استطاعت کی کیا شکلیں ہو سکتی ہیں وہ باتیں آپ کے سامنے آ رہی تھی. اب جو ہے حج کی شرط کے بارے میں چونکہ یہ بات تھی، اور ہم نے کہا کہ قرآن میں صرف اسی ایک شرط کا ذکر ہے، اب جو ہے کچھ شرطیں ہیں جو کہ علماء نے ذکر فرمائی ہیں، فقہا نے ذکر کی ہیں. تو حج کے واجب ہونے کی وہ شرطیں میں آپ کے سامنے پہلے مختصر الفاظ میں پیش کر دیتا ہوں، پھر سے ہم استطاعت والی یہ بات آج پھر آپ کے سامنے اس پر ڈسکس کریں گے، اس کو جو ہے اس کا نکاح اس کے متعلق بات چیت کریں گے، اور بحث و مباحثہ جو بھی ہوگا اس کے متعلق ہم کریں گے. تو سب سے پہلے ہم حج کی شرائط، حج کی شرطیں کیا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں، جو کہ قرآن یا حدیث میں کہیں ذکر نہیں. میں نے آپ سے کہا قرآن میں صرف جو استطاعت کی بات ہی ایک ہی آئی ہوئی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ نہیں ہے. تو جو شرطیں ذکر کی گئی ہیں، مردوں کے حق میں 5 شرطیں ذکر کی جاتی ہیں اور عورتوں کے حق میں 6 شرطیں ذکر کی جاتی ہیں. تو مردوں کے تعلق سے جو 5 شرطیں ذکر کی گئی ہیں، پہلے وہ آپ کے سامنے جو ہے پیش کر دیتے ہیں. یعنی سب سے پہلی بات یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو، اسلام شرط ہے حج کے واجب ہونے کے لیے، حج کے فرض ہونے کے لیے، باقاعدہ یہ پیش کرتے ہیں لوگ.
और इसीलिए मुझे बड़ा ताज्जुब होता है उन लोगों पर जो ये कहते हैं कि गैर मुस्लिम भी काफिर भी इस्लाम के जो फरोई मसाइल हैं उन मसाइल के वो भी मुखातब हैं। जब वो भी मुखातब है तो फिर उनके ऊपर फर्ज क्यों नहीं है? ये एक बड़ा मसला है। यानी ये जो है शर्त, इस्लाम की शर्त, वो फुकहा भी जिक्र करते हैं, या जो है फिक्ही मजाहिब में उनके यहाँ भी ये जिक्र मिलता है, जो इस बात के कायल हैं कि कुफार मुशरिकीन यानी गैर मुस्लिम भी इस्लामी जो अहकाम है उन अहकाम के मुखातब वो भी हैं। मुखातब होने का मतलब कि गोया उनसे भी ये कहा जा रहा है। जब उनसे भी ये कहा जा रहा है तो फिर इस्लाम की शर्त लगाना कुछ अजीब सा जो है इसमें लगता है। हो सकता है कि कोई शख्स ये कहे कि गैर मुस्लिम का दाखिला चूंकि वहां मना है इसलिए इस्लाम की शर्त लगाएंगे कि इस्लाम मुसलमान होना चाहिए वरना वो हज जो है नहीं कर सकता और उसके ऊपर हज फर्ज नहीं होता। हज की फर्जियत के लिए मुसलमान होना ये शर्त है। तो ये बात थी पहली बात जो है इस्लाम की, इस्लाम जो है शर्त है। दूसरी जो है ये कि आकिल हो मजनू ना हो। आकिल जो है, अक्ल से मुराद क्या है? ये जो है जुनून, मजनू जो होता है पागल होता है आदमी, तो उसी के मुकाबले में ये आकिल की बात कही जाती है। उसी के मुकाबले में ये आकिल की बात की जाती है। ये जो हम बेवकूफ और अकलमंद कहते रहते हैं ना, वो आकिल मुराद नहीं होता है। जब भी इस तरह के मसाइल में ये बात कही जाती है कि वो आकिल हो, तो मुराद क्या है कि मजनू ना हो, दीवाना ना हो। क्योंकि जो मजनू है, जिसके पास समझ नहीं है, अक्ल नहीं है, मजनू है, दीवाना है, पागल है, तो ऐसे शख्स पर इस्लाम के अहकाम फर्ज नहीं होते हैं। क्योंकि इस्लाम में मुकल्लफ होने के लिए यानी कोई भी हुक्म उसके ऊपर उसी वक्त लागू होता है, शरीयत का कोई भी हुक्म उस वक्त उस पर लागू होता है जब वो अक्ल वाला होता है। मजनू है, दीवाना है, तो माफू अनहो है, उस पर कोई चीज वाजिब नहीं होती है। जो अब जिसको अपने अक्ल का ही जो है ठिकाना, जिसकी अक्ल का ही ठिकाना ना हो, उस पर कोई चीज कैसे वाजिब होगी? कि किसी भी इबादत को अदा करने के लिए नियत शर्त है, और ऐसे लोगों की नियत का कोई हिसाब ही नहीं होता, क्योंकि इसका ताल्लुक दिल से होता है, इंसान के जो है दिल से होता है, और अक्ल का मसला वही है कि वो सब जो है वो दिल और दिमाग से जुड़ी हुई चीजें हैं ये। तो जब तक ये सही नहीं होगा, आदमी अपने जो है होश में नहीं होगा, अपने अक्ल में के साथ नहीं होगा, तो उसके ऊपर यही हज ही नहीं कोई भी इबादत फर्ज नहीं होती। तो खास तरीके से इसमें उसको जिक्र करते हैं लोग। तो कुरान में इसलिए जिक्र नहीं है कि ये खास हज के बारे में नहीं है, इस्लाम की कोई भी इबादत इनके ऊपर फर्ज नहीं होती है सिवाय उन इबादत के जिनका ताल्लुक माल से है। जैसे जकात है, जकात के बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं कि अगर कोई मजनू है और उसके बाप जो है उसका अच्छा खासा जो है माल छोड़ के गया है और विरासत में उसको माल मिला हुआ है, तो उस माल की जकात अदा की जाएगी। क्योंकि जकात तो माल पर अदा फर्ज होती है, माल के लिहाज से फर्ज होती है, शख्स के लिहाज से फर्ज नहीं होती है। तो मजनू होने के बावजूद भी अगर माल निसाब को पहुंच जाता है तो उस पर जकात फर्ज हो जाती है, और जो भी उसका टेक केयर होगा यानी जो है केयर टेकर जो भी उसका होगा वो जो है उसकी तरफ से जकात निकालेगा। तो ये मैं आपको बता रहा था कि जो भी जिस्मानी इबादत होती है ये सारी की सारी इबादत, उसके लिए ये शर्त है कि आकिल हो, तो हज के लिए भी उसे जिक्र किया गया। इसी तरह से एक जो है शर्त ये भी जिक्र करते हैं कि बालिग हो, क्योंकि इस्लाम में तकलीफ के लिए, तकलीफ का मतलब ये उर्दू की तकलीफ नहीं, यानी किसी भी इबादत का मुकल्लफ बनाए जाने के लिए, चाहे मर्द हो चाहे औरत हो, उसके मुकल्लफ होने के लिए उसका बालिग होना ये शर्त है। बच्चा मुकल्लफ नहीं होता है शरीयत की तरफ से, कोई जो है इबादत या कोई चीज उसके ऊपर उसका वो उसको मुकल्लफ नहीं बनाया गया है, अल्लाह ताला ने उसके ऊपर वो जिम्मेदारी नहीं डाली है जब तक कि वो बालिग ना हो जाए। हदीस में इसकी वजाहत आती है। तो मजनू के ताल्लुक से भी और इसी तरीके से बच्चे के ताल्लुक से भी, तो बच्चा चूंकि मुकल्लफ नहीं होता तो हज का मामला भी उसका यही रहेगा कि
हज भी उसके ऊपर फर्ज नहीं होगा जब तक कि वो बालिग ना हो जाए। लेकिन अगर बच्चा हज करने जाता है, उमरा करने जाता है, तो उसका हज या उमरा ये सही होता है। इसीलिए कहते हैं कि ये शर्त शर्ते तकलीफ तो है, शर्ते इज्जा तो है, लेकिन शर्ते अदा नहीं है। ऐसे अल्फाज उसके लिए इस्तेमाल किया। मतलब क्या होता है इसका कि ये हज के अदा करने के लिए शर्त नहीं है। अगर वालिदैन जा रहे हैं, अपने बच्चे को भी साथ में लेकर के गए, तो बच्चा भी हज कर लिया, बच्चा भी उमरा कर लिया, तो ये उमरा उसका अदा होता है। लेकिन इसको कहते हैं कि ये शर्तें वाजिब होने के लिए शर्त यही है, ये उसके ऊपर वाजिब नहीं था, लेकिन अगर वाजिब नहीं है और अदा कर लिया है तो अदा हो जाता है, कोई मसला नहीं। अलबत्ते ये जरूर है कि जब बालिग हो जाएगा तब उसके ऊपर हज फर्ज होगा, तब उसे हज करना होगा। जो हज की फर्जियत होती है उम्र में एक मर्तबा, बचपन में किया गया हज ये उसके लिए काफी नहीं होता है। वो उसका वाजिबी जो हज है वो बाकी रहेगा, वो बालिग होने के बाद अगर इस्तेआद उसकी होती है तो फिर उसे हज करना होगा। अगर बच्चे ने हज कर लिया है अपने वालिदैन के साथ जाकर के, या किसी भी रिश्तेदार या जानने वाले के साथ जाकर के हज कर लिया है, तो हज ये उसका हज अदा होता है। यहाँ तक कहा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, जब एक खातून ने अपने बच्चे को उठा करके अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया कि क्या ये भी इसका भी हज हो जाएगा, तो आपने कहा कि हाँ, और तुमको अजर मिलेगा। चूंकि उसको हज करा रहे हैं उसके वालिदैन या जो भी उसे हज के लिए साथ में ले गया, तो जो सबब बनता है उसके लिए वो हज का सवाब तो उसे मिलेगा, तो हज का सवाब उसको मिलता है। तो बच्चे का ये हज हो जाता है, अदा हो जाता है, लेकिन जो फर्जियत है हज की वो बालिग होने के बाद होती है। इसलिए बालिग होने के बाद फिर उसके ऊपर हज फर्ज होगा और उसे हज अदा करना होगा। बचपन का ये हज उसके लिए काफी नहीं हो पाएगा। ये जो बात थी बालिग होने के ताल्लुक से। अब एक और जो है मसला है कि उस जमाने में जो गुलामों का सिलसिला था उसके लिए ये शर्त लगाते थे कि आजाद हो, गुलाम ना हो। असल गुलाम की अपनी कोई मिल्कियत नहीं होती है, जिसकी वजह से अब इस्तेआत की बात गुलाम के ताल्लुक से नहीं हो सकती। तो अब जो भी उसके पास माल होता है, जो भी वो कमाता है, वो उसका मालिक, उसके मालिक का होता है, उसका अपना माल नहीं होता है। इसीलिए उसकी इस्तेआत का मसला नहीं होता हो। जब तक वो गुलाम है तब तक इस्तेआत उसको नहीं मानी जाएगी। लेकिन अगर उसका मालिक गुलाम को भी साथ में लेकर के चला जाए कि चलो तुम भी साथ में, मालिक अपने गुलाम को भी लेकर के गया हज के लिए, तो ये हज उसका अदा होगा, अगरचे कि उसके ऊपर फर्ज नहीं था। तो मालिक खुद लेकर के गया है, तो जब वो हज के अरकान अदा कर रहा है, पूरे तरीके से हज कर रहा है, तो हज ये उसका अदा हो जाएगा। असल उसके लिए उसके ऊपर हज वाजिब क्यों नहीं होता है, इस्तेआत का मसला होता है कि वो मुस्तती नहीं माना जा सकता, क्योंकि उसका पास, उसके पास अपना कोई पैसा नहीं होता है। जो कुछ भी वो कमाता है उसके मालिक का होता है, उसको जो भी कुछ मिलता है, अगर किसी ने उसको हदिया तोहफा दिया है तब भी हदिया तोहफा मालिक का हो जाता है, उसका कुछ नहीं रहता है। ये है असल गुलामी का मसला। तो इसीलिए गुलामी जो है अच्छी चीज नहीं होती है कि इंसान जानवरों जैसा हो जाता है बिल्कुल उसमें, और इंसानियत का उतना ख्याल नहीं रहता है। इस्लाम ने इसीलिए काफी इसको खत्म करने के लिए जो भी शक्लें बनती गई, और जो है कफारा और मुख्तलिफ चीजें, और ऐसे भी गुलामों को आजाद करने पर काफी उभारा, और आहिस्ता आहिस्ता ये लानत दुनिया से खत्म हुई और गुलामी का यह सिलसिला खत्म हुआ। तो ये भी एक शर्त जिक्र करते हैं। शर्त क्या है ये? कि गुलाम ना हो, आजाद हो। तो ये शर्तें आपके सामने आ गई। क्या क्या शर्तें थी ये? एक तो ये है कि मुसलमान हो, आकिल हो, बालिग हो, आजाद हो। चार तो ये हो गया। इस्तेआत की बात चल ही रही थी आपके सामने, मेन तो उसी को जिक्र किया अल्लाह तआला ने, क्योंकि यही चीज है जो हज के लिए खास है। बकिया जो चार ये है ना, ये तो किसी भी इबादत, नमाज के ताल्लुक से नहीं होता, ये जिसमें खर्चा होता है उसी के ताल्लुक से ये बात है, गुलाम के ताल्लुक से, बकिया नहीं।
तो गुलाम तो खैर मुख्तलिफ जो है इबादत का मुकल्लफ होता है, और कुछ इबादत में उसको रुख्सत दी गई है कि उसके ऊपर वो इबादत फर्ज नहीं रहती है, क्योंकि जो मालिक होता है उसका, उसकी तरफ से जो पाबंदियां होती है उसकी वजह से उस कुछ जो है इबादत में उसको रुख्सत दी गई है, लेकिन वो मुकल्लफ होता है। हज की इस्तेआद के लिए चूंकि नफ़के की भी जरूरत पड़ती है, रास्ते के खर्चे की जरूरत पड़ती है, तो जब तक मालिक की तरफ से ये चीज ना हो गुलाम नहीं जा सकता, इसीलिए गुलाम पर हज की फर्जियत का मसला नहीं होता है। अब ये चार तो हमने बयान कर दिया, मसला क्या अब आगे है इस्तेआत का। इस्तेआत हो, इसी इस्तेआत के बारे में बहस चल रही थी, लेकिन इस्तेआत की बात और तफसील से जिक्र करने से पहले एक बात और आपके सामने जिक्र करते हैं कि औरतों के ताल्लुक से अहनाफ के यहाँ भी और हनाबेला के यहाँ भी एक जायद शर्त जिक्र की जाती है औरतों के ताल्लुक से। वो जायद शर्त है महरम का होना। अगर महरम नहीं है तब औरत सफर करके नहीं जा सकती, इसीलिए उस पर हज फर्ज नहीं होता। पैसे हैं, इस्तेआत है, वो आकिल भी है, बालिग भी है, मुस्लिम भी है, और जो है आजाद भी, सब कुछ है, पैसे भी हैं खर्चे के लिए पूरा जो है, और हज की फर्जियत की ये सारी चीजें पाई जा रही है, लेकिन महरम नहीं है। तो महरम ना होने की वजह से भी औरत के ऊपर हज फर्ज नहीं होता है जब तक कि महरम उसके लिए ना हो। तो चूंकि महरम का होना शर्त है अहनाफ के यहाँ भी हनाबिला के यहाँ भी, तो बगैर महरम के हज की फर्जियत उसके हक में, औरत के हक में नहीं होती है। ये एक बड़ा मसला है। अब तो खैर सऊदी गवर्नमेंट ने भी इजाजत दे दी है कि बगैर महरम के भी जा सकते हैं उमरा करने और हज करने के लिए, वरना जब महरम की शर्त थी और उसके बगैर वीजा नहीं लगता था तो बड़ी जो है इसमें धांधली होती थी और बहुत ज्यादा यानी खयानत और किज़्ब झूठ जो है बहुत था। ये हमारे बाज लोग जो कि टूर वाले थे और जो है वो यानी वो सलफी माने जाते थे, तो उनके बारे में भी जो है एक साहब, उनके जो है टूर जो उनका जो था जो है टूर का, और जो लिख जाते थे उम्रे के लिए उनके साथ गए, तो कहे कि वो मेरे लिए भी, मेरे साथ भी किसी औरत को महरम बना करके जो है वीजा लगवा दिया था कि मैं उसका महरम हूँ। इस तरह से जो है ये लोग बहुत ज्यादा उसमें गड़बड़ करते थे, यानी चीजें इस तरह की चीज होती थी उस वक्त भी जो है। और ये यानी इबादत के लिए जाना है और सिर्फ पैसा कमाने के लिए इस तरह की हरकतें जो है करते रहे हैं ये टूर ऑपरेटर जो होते हैं ना, तो इनके और भी बहुत सी चीजें इंशाल्लाह इस्तेआत में कुछ मसाइल इनके भी जिक्र किए जाएंगे। तो मैं आपके सामने ये बयान कर रहा था कि महरम का होना शर्त है, तो बगैर महरम के औरत के जो है पर हज की फर्जियत नहीं होती। अब एक औरत के पास इतना माल है कि वो जा सकती है, लेकिन उसका शौहर मुस्तती नहीं है, वो नहीं जा सकता, क्योंकि तो महरम के साथ जा सकती है या शौहर के साथ जा सकती है, और उसके महरम में से कोई भी मुस्तती नहीं है। तो अब औरत क्या करे, वो तो जो है सोचती है जाना, जाने की ख्वाहिश होती है, लेकिन महरम नहीं। अब तो अब ये कि जब महरम के लिए उनका पूरा खर्चा वो दे और तब ना ये जाएगा उसके साथ वो हज करेगी, और उसको खर्चा देने के बाद भी तैयार होगा या नहीं दे नहीं तैयार होगा कोई ठीक नहीं है। क्योंकि हमारे यहाँ तो ऐसा भी था कि लोग हमारे यहाँ सिमरत जो है हमारे इस मुल्क में कि लोग वो बुढ़ापे में ही हज करने का तसव्वुर था, अगर अभी थोड़े जवान है कोई महरम, अभी बुढ़ापे को नहीं 40-50 की उम्र हो तब भी जो है, ये कि उनके जहन में ये था कि अभी तो मुझे मौज मस्ती करना है दुनिया में, मैं अभी कहाँ हज करके आ करके, हज करने के बाद उनके जहन में ये था कि अब बिल्कुल मुझे बिल्कुल अल्लाह का वली बन करके, मुत्तकी परहेजगार बन करके रहना है, मैं कुछ भी ऐसी हरकत नहीं कर सकता जो इस्लामी जो है मिजाज के खिलाफ हो। ये जो एक जहन में तसव्वुर था, और ऐसे ही लोग होते भी थे कि हज करने के बाद उनकी जिंदगी बदल जाती थी। अब चूंकि वो तसव्वुर खत्म हो गया, अब तो जो है कोई मसला नहीं, हज करके आते हैं, उमरा करके आते हैं, बार बार हज करके आएंगे, लेकिन फिर भी जिंदगी में कोई फर्क नहीं पड़ता उनके, जैसे पैसे पहले जिंदगी चलती थी वैसे ही चलती है। तो उसका एक गलत जो है ये था, गलत जो पैगाम लोगों में गया उसका ये था कि वो मसला ये था कि
जब तक खूब बूढ़े ना हो जाएं, जिस उम्र में पहुंचने के बाद हम ये कहते थे उर्दू में कि अब कब्र में पैर लटका चुके हैं, तो आदमी ऐसी जो है उम्र पहुंचने के बाद वैसे भी दीन की तरफ लट आता है, जो नमाज के पहले आदि नहीं, नमाज पढ़ना शुरू करते हैं, दाढ़ी नहीं छोड़ते तो दाढ़ी छोड़ देते हैं, और इस तरह से जो है दीन की तरफ लौट आते हैं। तो इस उम्र में पहुंचने के बाद ही हज करने जाना, हज करने के लिए जाना चाहते थे कि अब हज करने के बाद मुझे यही जिंदगी बसर करनी होगी, उसके पहले तैयार ही नहीं होते थे। तो ये कहना मैं चाह रहा था कि अगर वो पैसा भी दे दे खातून, तब भी जो है उस जमाने में कोई जाने के लिए तैयार नहीं होता था। मैं असल में एक खातून को जानता हूं जिनके जो है वो महरम के लिए बहुत परेशान थी, और कई अपने बेटों से कहा, मतलब दूसरों को छोड़िए अपने बेटों से कहा, कोई एक बेटा भी तैयार नहीं कि नहीं मैं अभी हज करने जाऊंगा क्या, इस तरह से जो है वो बातें करते थे। तो ये शक्ल एक है कि इस्तेदात का ये बड़ा मसला औरतों के लिए कि पैसा होते हुए भी, इस्तेदात होते हुए भी महरम की शर्त की वजह से वो नहीं जा सकती। तो जिनके यहाँ भी महरम होना शर्त है वो नहीं जा सकती। हदीस में कहीं भी, कुरान में या हदीस में हज के वाजिब होने के लिए महरम की शर्त का जिक्र नहीं आया। मैं थोड़ी बात इस सिलसिले में करना चाहता हूं आपसे। महरम का जिक्र न कहीं कुरान की आयत में है न कहीं हदीस में है। जो लोग भी महरम होने की शर्त लगाते हैं औरत के लिए, खातून के लिए, उनकी दलीलें क्या होती है? उनकी दलीलें वही आम हदीसें हैं जो औरत को तन्हा सफर करने से मुमानात पर मना करने पर दलालत करती है। यानी ऐसी अहादीस बहुत है, सही बुखारी में भी सही मुस्लिम में भी, कि कोई भी औरत बगैर महरम के सफर नहीं कर सकती। तो बाज जो है हदीसों में एक दिन का सफर, बाज हदीसों में 3 दिन का सफर, 2 दिन का सफर, यानी सफर कह लीजिए, सफर औरत बगैर महरम के नहीं कर सकती। तो असल सफर करने के लिए, औरत के सफर करने के लिए महरम का होना ये शर्त है, हज के लिए नहीं। और चूंकि हज में सफर करके जाना पड़ता है, इसीलिए हज के शर्तों में से महरम का होना भी जिक्र किया, वरना खालिस हज के लिए कहीं इसका जिक्र नहीं आया होगा। वो मैं आपसे कहना चाहता हूं, चूंकि हज पे जाते हैं तो सफर करके ही जाना है, तो औरत तनहा सफर करके कैसे जाएगी? इसी वजह से चूंकि वो तनहा सफर करके नहीं जा सकती, तो अब उसके महरम का मसला है कि बगैर महरम के वो नहीं जा सकती, तो महरम का होना ये शर्त है हज या उमरे के ताल्लुक से, वो औरत के मसले में। तो ये जो जिन लोगों ने शर्त जिक्र की है वो इसी लिहाज से जिक्र की है, और बाकायदा वो लोग दलील में वही हदीसें पेश करते हैं। अब ये एक मसला है कि औरत बगैर महरम के सफर कर सकती या नहीं कर सकती। उस जमाने का जो सफर था वो आप जानते हैं कि सफर कैसा था। वो रास्ता जो है सवारी पर जाना है, और रास्ता कैसा होता था? जंगलों बयाबानों से गुजर करके जाना होता था। औरत अकेली सफर करके जाए, रास्ते में कोई भी मिल जाए, कोई भी मर्द मिल जाए, उस तन्हाई का उसने वो फायदा उठाना चाहे, तो औरतों के लिए रास्ता मामून नहीं था, महफूज नहीं था, और इसी वजह से इस्लाम ने ये शर्त रखी है। बाज मरतबा हमारे बाज भाई लोग ये जो सफर का मसला है ना, वो शहर के अंदर भी फिट करना शुरू कर देते हैं। मतलब क्या है शहर के अंदर फिट करना? अब बेंगलोर में कोई रह रहा है, औरत है, अब औरत को कॉलेज जाना है, कहीं जाना है, तो क्या किसी के साथ जाएगी? अकेली भी जा सकती है, बस से जाना है, किसी और जो ऑटो पकड़ जाना, अकेली जा सकती है कि नहीं जा सकती? क्योंकि सफर थोड़ी ना है, और शहर के अंदर कोई मसला नहीं होता है। ये अलग बात है कि आज हमारा मुल्क औरतों के लिए उतना सेफ नहीं रह गया है, और उसकी वजह से उनकी सेफ्टी के लिए बेहतर यही है कि वो अकेले घरों से बाहर ना निकले, खास तरीके से जहां ज्यादा डर होता है, जहां भीड़ भाड़ ना हो, और जो है कहीं तनहा जो है पड़ जाने का मसला हो, तो ऐसी जो है जगहों पर औरतों को बहुत एहतियात करना चाहिए ताकि उनकी इज्जत व इस्मत की हिफाजत रहे, उनके लिए सेफ्टी रहे। सेफ्टी ही का मकसद है जिसकी वजह से इस्लाम ने औरतों को तन्हा सफर करने से मना फरमाया। अब जब आजकल सेफ्टी बहुत है सफर में, अब आप कहेंगे कि आजकल सेफ्टी कहाँ है, आजकल तो इतने
शहरों में जितने केसेस हो जाते हैं ना, वो जो है रास्तों में उतने जो है वो सफर के दौरान इस तरह के कोई केस आपको जो है नहीं सुनने को मिलेगा। सेफ्टी होती है उसमें, खास तरीके से ये जो हवाई जहाज का सफर है इसमें सेफ्टी बहुत ज्यादा है, औरतों के ताल्लुक से या किसी के भी ताल्लुक से सेफ्टी इसमें बहुत ज्यादा है। अगर आप किसी खातून को एयरपोर्ट छोड़ दे और वहां दूसरे एयरपोर्ट जहां उसको उतरना है वहां कोई रिसीव कर ले उसको, तो कोई मसला ही नहीं है। वो सिर्फ जो है जो सफर हज को अकेले तो है नहीं, वो पूरी जो है एक जमात होती है, उस जमात के साथ उसको जाना होता है। अकेले तो जाना नहीं रहता है, कोई जो है उसको छेड़ेगा, कुछ मसला होगा, अगर कोई वहां पर जो है किसी इस तरह की चीज हुई तो बड़ा सख्त उसके लिए कानून भी है और सख्त उसके लिए सजा भी है। तो ये बहुत ज्यादा सेफ्टी है इसमें, इसका कोई इनकार नहीं कर सकता कि बहुत ज्यादा इसमें सेफ्टी है उसके लिए। बकिया जो मसाइल है, कभी कभी लोग क्या जिक्र करने लगते हैं कि नहीं कोई हादसा हो जाए तब कौन देखभाल करेगा उसकी। अरे भाई, अगर उसके साथ कोई महरम हो और महरम के होने के बावजूद भी कोई हादसा हो जाए तो कौन देखभाल करेगा? महरम के होते हुए हादसा हो गया और महरम ही ज्यादा जख्मी हो जाए तो औरत, जाहिर सी बात है मसला तो यहां तो औरत का फिर भी आएगा। तो उस तरह की चीजें लोग खामखा पेश करने लगते हैं ऐसे मौकों पर। वैसे भी हवाई जहाज वगैरह का अगर जो है कभी हादसा भी वगैरह हो जाए तो फिर तो उसमें तो लाश मिलने का मसला भी नहीं रहता है, वो अगर हवाई जहाज के अंदर है तो ऐसा कुछ मसला भी उसमें, सेफ्टी बहरहाल उसमें बहुत ज्यादा है। तो अगर कोई रास्ते में वाकई माने में परेशानी नहीं है, सेफ्टी है, और उसी सेफ्टी के पेशे नजर इस्लाम ने औरत को तनहा सफर करने से मना फरमाया है, तो अगर सेफ्टी है और आज के सफर का जो अंदाज है जिसमें ये मामला होता है कि कोई शख्स अकेला नहीं होता है, पूरी एक जमात होती है जो 400-500 लोगों की या 200-300 लोगों की, सब जो है उस हवाई जहाज में या ट्रेन में सफर करते रहते हैं, तो इस तरह की जो सूरत है, ट्रेनों में थोड़ा सा मसला रहता है जो है यहाँ पर, ये थोड़ी सी परेशानी ये रहती है कि अगर कुछ मनचले लोगों को पता लगे कि अकेली है औरत ये, तो खास तरीके से अगर वो नकाब वाली ना हो, अब पर्दे वाली ना हो, तो उसके साथ छेड़खानी का मामला हो सकता है। लेकिन उसके लिए भी दूसरे लोग, यहाँ मामला यह कि दूसरे लोग साथ नहीं देते हैं, दूसरे लोग अगर जो है इस सिलसिले में साथ दे तो किसी को हिम्मत नहीं होगी, लेकिन हर आदमी को अपनी फिक्र रहती है, साथ नहीं देते हैं तो थोड़ा सेफ्टी का मसला ट्रेनों वगैरह पे आता है। फिर भी अगर जो है जो आजकल जो है ये यानी क्या कहते हैं उसको, एसी कंपार्टमेंट होता है एसी वगैरह में, थोड़ी सेफ्टी उसमें भी है और उतनी परेशानी बहरहाल औरत को नहीं होती अगर अकेले भी वो सफर करती है। कोई जो है उसको लाके ट्रेन पर से ऑफ करके आए और दूसरी जगह पर जहां पहुंचना है वहां उसे कोई रिसीव कर ले, तो उतनी परेशानी उतनी जो है सेफ्टी का मसला यहाँ भी नहीं आता। हादसा हो जाने के बाद तो मैंने आपसे कहा हादसा तो वगैरह के जो मसाइल होते हैं वो तो कोई महरम हो तब भी ऐसा हो सकता है। महरम के साथ ही औरत जा रही है और गलत करने वाले लोग उसके बावजूद भी जो है और उसके साथ करते हैं और महरम कुछ नहीं कर सकता, वो कई लोग हैं और ये दुबला पतला अगर जो है कमजोर आदमी है तो ये क्या मुकाबला करेगा, इसका इसका कोई एतबार नहीं हो पाता है। तो सेफ्टी के मसाइल तो तब भी आते हैं अगर उस हद तक देखा जाए, तो बिल्कुल ही कोई जो है सेफ्टी का मसला ही ना हो, किसी तरह का कोई भी खतरा ना हो, तो ऐसा तो महरम होने के बावजूद भी मेरे भाइयों अंदेशा तो बहरहाल रहता है। तो ये एक मसला था। तो बाज अहले इल्म आज इस बात के कायल हैं कि अगर रास्ता पुरअमन है और कहीं कोई खतरा नहीं है, सेफ्टी है हर लिहाज से, तो औरत अगर अकेली सफर करती है, महरम कोई नहीं है, तो ऐसी सूरत में वो सफर कर सकती है, कोई हर्ज की बात नहीं है। जबकि उसको यहाँ पर जो है सियाफ कर दिया जाए और जिस जगह जा रही है वहां से कोई उसको रिसीव कर ले तो कोई मसला नहीं है। सेफ्टी अगर है तो महरम की जो शर्त है असल में सेफ्टी के लिए है, कोई मसला जो है नहीं होगा। उसके लिए दलील के तौर पर पेश करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रिवायत, एक हदीस, जिसमें यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कहते हैं, जब आपके पास जो है शिकायत की जाती है रास्तों वगैरह के ताल्लुक से, रास्तों में लूट लिए जाने के ताल्लुक से, तो आपने कहा कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि आपने एक शहर का नाम लिया, एक जगह का नाम लिया कि वहां से जो है औरत अकेली आएगी, आकर के जो है सफर करके आएगी, अल्लाह के घर का तवाफ करेगी।
और कोई भी उसके साथ छेड़खानी नहीं करेगा और उसके कोई भी खतरा नहीं होगा किसी से। तो ऐसा जो है अमन की तरफ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा किया। तो उसी हदीस से ये बात कहते हैं कि अगर पुरअमन है और कहीं भी रास्ता पुरअमन है और औरत की सेफ्टी का कोई मसला नहीं है, वो पूरी तरीके से सेफ रह सकती है, कोई परेशानी की बात नहीं है, तो ऐसी सूरत में उसके लिए जो है सफर में बगैर महरम के भी सफर करने की इजाजत दी जा सकती है। आज अगर आप देखें तो बहुत सारी खवातीन सफर करती हैं बगैर महरम के, और बहुत सारी खवातीन, मैं उसकी उनकी बात नहीं कर रहा हूं जो कि दीन की पाबंद, मैं दीन के पाबंद जो है ना उनकी बात कर रहा हूं। और बाकायदा ऐसा होता है, बाज मदरसों में हमने सुना कि बाकायदा जो है लड़कियां जो पढ़ती हैं वहां पर उनको, जैसे अब आजकल हमारे यहाँ एक मिजाज बन गया है कि बच्चों को जो है कहीं तफरीह के लिए लेकर के जाना, पढ़ने वालों को कहीं जो है रेहला जिसे कहा जाता है, टूर टूर पर लेकर के जाना, तो सफर करके बाकायदा जाते हैं। तो पूरी तालिबात होती हैं साथ में, यानी बच्चियां होती हैं और साथ में जो है कुछ जो उनके वार्डन और जो जिम्मेदार वगैरह होते हैं मर्दों में से वो होते हैं, इसमें से कोई भी तो उसके लिए महरम नहीं है ना, इसके बावजूद भी जाती, लेके जाते हैं, ये मदरसों में लोग लेकर के गए हैं मुझे ऐसा जो है पता है। इसी तरह से ये लड़कियां जो पढ़ती हैं कहीं टूर का मसला होता है तो माँ बाप भेज देते हैं, चली जाती हैं ये लड़कियां। चलो टूर का मैं छोड़ देता हूँ, बाज लड़कियां जो दूसरे शहरों में पढ़ती हैं, ऐसा भी होता है कि उनके जो है महरम जो लोग हैं उनमें से कोई नहीं आ सका तो, या नहीं जा सका लाने के लिए, तो कोई एक आदमी गया, कई लड़कियां पढ़ती हैं वो जो है उस इलाके की उस जो है जगह पे, तो कोई एक आदमी जाता है उसी को लिख करके या फोन करके बोल देते हैं कि जो है हमारी बच्ची को इन्हीं के साथ भेज दिया जाए, तो उन्हीं के साथ वो आ जाती और सेफ रहती है, कोई यानी इसमें मसला नहीं होता है। ट्रेन पर भी जो है टिकट होता है सबका साथ में, तो वो दूसरी लड़कियां भी होती हैं और साथ में एक आदमी रहता है जो कि सामान वगैरह मुख्तलिफ चीजों की देखभाल जो है वो कर लेता है और उनके साथ चली आती है, और काफी जो है सेफ्टी भी रहती है। तो ऐसा मैंने देखा है कि जो है लोग यानी करते रहते हैं, यहाँ तक कि जो है दीनदार लोगों का भी यही मामला है कि उनकी भी बच्चियों का इस तरह से जो है वो भी अपनी बच्चियों के ताल्लुक से इस तरह के फैसले करके उनको बुलवा लेते हैं और या किसी के साथ भेज भी देते हैं, ऐसे ही उनकी भी बच्ची जा रही है और भी तालिबात जा रही है, अपने स्टूडेंट जा रही है, लेडी स्टूडेंट है सबकी सब जो है, और लाजमी कोई आदमी जा रहा है तो उनके साथ ही जो है भेज दिया, चली गई वहां से जो है फोन कर दिया, हम पहुंच गए जो है यहाँ पर जगह पे। तो ये चीजें हैं आज के दौर में होती हैं। तो क्या इसे हराम करार दिया जाए, या जो है सेफ होने की वजह से, रास्ता जो है पुरअमन होने की वजह से और जो है सेफ्टी पूरे तरीके से होने की वजह से कोई हर्ज नहीं, जैसा मैंने बताया आपको। आज भी जो है सऊदी वगैरह में भी इस तरह का जो है कानून पाया जाता है कि अगर कोई आदमी वहां काम करता है उसको अपनी फैमिली को बुलाना है, वीजा दे दिया, तो कभी तो ये होता है कि जो है आते हैं साथ में खुद ही लेके चले जाते हैं, और कभी ऐसा होता है कि सिर्फ वीजा भेज दिया और जो है यहां से औरत अकेली जाएगी, यहां से लोग उसको जो है वो एयरपोर्ट तक छोड़ देते हैं और वो औरत जो है फिर जो है वहां एयरपोर्ट पर उतरती है जब सऊदी में, तो जो आदमी जिसकी वो बीवी है वो आकर के उसको रिसीव कर लेता है वहां एयरपोर्ट पर। यह है इंतजाम की जब तक कोई महरम आ नहीं जाएगा या शौहर नहीं आएगा तब तक वो एयरपोर्ट से छोड़ेंगे नहीं उसको बाहर जाने के लिए, तो ऐसा होता है उनके यहाँ भी ये नज्म है और चलता है ये। तो चूंकि ये सिर्फ इतना सफर सेफ होता है, इसमें कहीं कोई परेशानी नहीं है, तो ये सफर की बात मैं आपके सामने जिक्र कर रहा था। और सफर ही की जो हदीसें हैं उसी को शर्त के तौर पर हज और उम्रे के लिए पेश करते हैं कि उनके लिए हज और उम्रे की ये शर्त है कि औरत के साथ कोई महरम होना चाहिए। तो बात आपके सामने ये हमने पेश कर दी। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह के जो है एक राय है और फिक्हे मालिकी में ये बात है कि अगर महरम ना भी हो औरत का, और औरतों की एक जमात है और ये सारी औरतें ऐसी हैं जिन पर भरोसा किया जा सकता है, ट्रस्ट वर्थी हैं ये औरतें, अरबी में सिकात कहते हैं, यानी जो है इन पर भरोसा किया जा सकता है, उनके साथ कोई होगा मर्द जो है और साथ में हम मर्द के साथ औरतें भी हैं काफी,
और उन्हीं के साथ उन्हीं की जमात में मिल करके ये औरत भी, जिसका महरम कोई नहीं है लेकिन ये भी उन्हीं औरतों के साथ मिल करके जाना चाहे, तो इमाम मालिक इसकी इजाजत देते हैं, फिक्हे मालिकी में इसकी इजाजत है। तो गोया कि महरम होना उनके लिए यानी हज के वाजिब होने के लिए उनके यहाँ शर्त नहीं। हाँ, ऐसा ये जरूरी है कि अब औरत की इज्जत और उसकी इस्मत की हिफाजत ये मुकद्दम है उसके ऊपर, ये जरूरी है। ये तो अगर ऐसी शक्ल है कि औरत क्या है पूरे तरीके से सेफ रहेगी, क्योंकि जिन औरतों के साथ ये जा रही है या तो उसकी बहन ही, जैसे ऐसा भी होता है कि बाज़ औरतें जाना चाहती हैं तो उसकी बहन और बहनोई जा रहे हैं, यानी बहनोई के साथ बहन भी, सिर्फ बहनोई हो तो नहीं, तो और ज्यादा खतरनाक चीज हो जाती है, लेकिन बहन भी जा रही है और दूसरी भी खातून जा रहे हैं, खवातीन, अम्मी भी जा रही है, बहन भी जा रही है और साथ में बहनोई है, तो बहनोई तो महरम नहीं है ना इस औरत का। तो लेकिन ये चूंकि घर की और दूसरी औरतें भी जा रही हैं और ये सब की सब क्या है, उनके साथ ये औरत बिल्कुल सेफ रहेगी, कोई मसला नहीं, इमाम मालिक इस ऐसी सूरत में जायज करार देते हैं, फिक्हे मालिकी में ये चीज जायज है कि औरत हज के लिए उमरे के लिए ऐसी शक्ल में जा सकती है, कोई हर्ज की बात नहीं। बहुत से लोग इस तरह के सवाल पूछते रहते हैं और जो है हज की बड़ी ख्वाहिश रहती है बाज़ औरतों को, लेकिन सिर्फ महरम के मसले की वजह से वो जा नहीं पाती हैं, जबकि ऐसी भी शक्ल होती है बाज़ मर्दों, जो अभी मैंने जिक्र किया कि उसके अपने घर की बाज औरतें जा रही हैं, जिन जो बिल्कुल जो है ट्रस्ट वर्थी हैं, उन पर भरोसा किया जा सकता है कि इसकी हर तरह से वो देखभाल करेंगी, इसका ख्याल रखेंगी और कोई इसको परेशानी नहीं होगी, ये उनके साथ हर तरह से सेफ रहेगी। इस सब के बावजूद भी चूंकि अब जो लोग शर्त मानते हैं तो उनकी यहाँ जा ही नहीं सकती है, ये फर्क है, इसको ध्यान में रखिएगा, ये थोड़ा सा जो है मसले का फर्क है। तो अगर औरतों की जमात के साथ कोई औरत जाना चाहे, ऐसी औरतें हैं जो बड़े भरोसे की हैं, वरना औरतें भी बाज़ मर्तबा भरोसे की नहीं होती हैं, तो उस तरह की औरतें जो भरोसे की औरतें हैं, ऐसी औरतों के साथ अगर जो है भेज दिया जाए तो कोई हर्ज की बात नहीं है फिक्हे मालिकी के लिहाज से, और उनके यहाँ ये शर्त भी नहीं है जो अभी हम जिक्र कर रहे थे। वैसे भी आजकल जो है हुकूमत ने जो है इस शर्त को ख़त्म भी कर दिया है, तो ये भी अपनी जगह पर एक थोड़ा सा सोचने का मसला है और जो है महले नज़र चीज़ होती है। अब तो ये मसला हमने औरतों और मर्दों का पेश कर दिया, जो हज के वाजिब होने की शर्तें थी, इस्तेताअत वाली बात ही चल रही थी और उसी को थोड़ा तफसील से जिक्र करना है, क्योंकि आम तरीके से यही एक मसला आता है कि हज जो है फर्ज हुआ जब इस्तेताअत हो जाती है और उसी का मसला ज़्यादा पेश आता है। तो अभी इस्तेताअत के ताल्लुक से मैं आपके सामने जिक्र कर दूँ थोड़ी सी बात है कि ये इस्तेताअत इसकी तीन किस्में हैं, इस इस्तेताअत की तीन किस्में हैं, हज की इस्तेताअत उसकी कितनी किस्में हैं, तीन किस्में, वहां तक जाने की इस्तेताअत तीन किस्में हैं उसकी। एक को कहते हैं अल इस्तेताअतुल बदनियतु या अल इस्तेताअतुस सहीयतु। तो एक जो है क्या है इस्तेताअत, जिस्मानी लिहाज से सेहत और हेल्थ के लिहाज से आदमी इतनी ताकत रखता है कि वो जा करके हज या उम्रा करके आ सकता है, तभी जा करके हज उसके ऊपर फर्ज होगा, नहीं तो फर्ज नहीं होगा। ये इस्तेताअत में दाखिल है, पैसा चाहे जितना भी हो, लेकिन पैसा बहुत होने के बावजूद भी उसकी जिस्म की हालत ऐसी है कि वो नहीं जा सकता, उसकी सेहत का मसला है और सेहत का मसला होने की वजह से वो नहीं जा सकता, तो कोई मसला नहीं, उसके ऊपर हज फर्ज नहीं होता है, ये इस्तेताअत में दाखिल है। हाँ, ये गुंजाइश है इसमें कि अगर वो अपने तौर अपनी तरफ से किसी और को भेज करके हज कराना चाहे तो हज उसकी तरफ से हज बदल किया जा सकता है, जायज है ये, जो पहले से हज कर चुका हो और उसकी तरफ से हज करे करना चाहे तो इसकी गुंजाइश है यहां पर और इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन फर्ज होने की जो बात है तो फर्ज कब होगा, जब पहले क्या है जिस्म की इस्तेताअत यानी हेल्थ और सेहत और जिस्मानी उसकी जो कैफियत है, जिस्मानी उसकी हालत है, वो इसकी गुंजा इसकी इजाजत देती हो कि वहां जाए हो और जा करके जो है हज करके आए, तभी जा करके उसको इस मुस्तती माना जाएगा। आजकल तो बाकायदा जो है हेल्थ चेकअप का भी मसला है,
ये भी एक बड़ा मसला होता है कि बाज ऐसी बीमारियां जिसकी वजह से लोग बहुत डरे हुए होते हैं और समझते हैं कि ये मुतादी बीमारी यानी दूसरों को भी लग जाएगी, तो ऐसे लोगों को सफर वहां करने की इजाजत ही उस मुल्क की तरफ से मिलती ही नहीं है। जब मुल्क की तरफ से इजाजत ही नहीं मिलेगी सफर करने की, तो कैसे वो मुस्तती माना जाएगा? मुस्तती ही नहीं माना जाएगा। जैसे अभी कोरोना का मामला है, अब बाज़ मुल्कों के लिए उम्रे का खोलना भी चाह रहे हैं, तो अभी हमारा मुल्क उसमें दाखिल नहीं है क्योंकि यहाँ केसेस बहुत ज्यादा है। तो इस तरह की चीज, या किसी खास जो है मुल्क में कोई वबा फैली हुई है, तो क्या करते हैं, वहां का वीजा बंद कर देते हैं, आप जा ही नहीं सकते। तो इस्तेदात में ये चीज दाखिल है, ये भी जो है इसको कहते हैं जिस्मानी इस्तेदाद, कि आदमी जब तक सेहतमंद नहीं होगा, हज की इस्तेदाद के लिए जितनी सेहत की उसे जरूरत है, जितनी जिस्म की कुव्वत की जरूरत है, जब तक ये चीज नहीं होगी उसको उसको मुस्तती नहीं माना जाएगा। दूसरी किस्म है इस्तेदाद की, अल इस्तेदातुल मालियतु अरबी में कहते हैं, यानी माली इस्तेदाद। माली इस्तेदात ही की बात ज्यादा चली हमारे सामने इसके पहले वाले दर्स में। आज के दौर के लिहाज से जो जो लोग जो है हज कमेटी की तरफ से जाते हैं, तो उसमें भी अच्छा खासा जो है उस अच्छी खासी रकम है, हालांकि जितने में मुस्तती हो जाना चाहिए सही माने में खर्चे के ताल्लुक से। वो क्या है कि जो फ्लाइट का खर्चा है वो चाहिए, और वहां जा करके रहने का खर्चा जो है वो चाहिए, खाने का खर्चा जो है वो चाहिए, और 5-6 दिन जो हज के अय्याम हैं ये, बस उतने दिन का ही रहने खाने का जो खर्चा है, उतने ही दिन का अगर खर्चा हो गया उसके लिए तो काफी है, उसके बाद वो लौट करके आ जाए, ऐसी शक्ल बन जाए तो मुस्तदी है। लेकिन अभी वैसा है नहीं, तो अब जब वैसा नहीं है तो क्या करेंगे? हज कमेटियों के जरिए से जाना, यानी काफी लोग लूटते हैं हज करने वालों को, जिसकी वजह से हज की इस्तेतात रखने का मसला जो 1-1.5 लाख में मसला हल हो सकता था, आज के दौर की बात कर रहा हूँ, बहुत ज्यादा वो तो 1-1.5 लाख में जो आसानी से हज करके आया जा सकता है, आज ये हाल हो गया है कि जो है बहुत ये करके जो है 2.5-3 लाख जो है इतना जो है रकम हो तभी जा करके कहेंगे कि मुस्तती है, और वो जमा करेगा तभी जा करके हज के लिए जा सकता है, नहीं तो नहीं जा सकता। अब मसला जो प्राइवेट टूर ऑपरेटर वाले जो प्राइवेट लेकर के जाते हैं, उनका भी मसला कुछ कम नहीं हो तो और ज्यादा 4 लाख 5 लाख 10-10 लाख तक लेते हैं। ये है असल मसला, क्योंकि अब हाजी से हर कोई कमाता है, और चूंकि हाजी से लोग कमाते हैं, कमाने का मिजाज बना हुआ है, यहां से लेकर के जो है वहां मक्के मदीने तक भी कमाने का जो मिजाज बना हुआ है हाजियों से, उसकी वजह से मेरे भाइयों इस्तेदात का ये मसला ज्यादा रकम का तकाजा करता है। अब टूर ऑपरेटर वाला जो है क्या करता है, 1-1 लाख रुपये 1-1 हाजी से कमाता है, जो उसके लिए लेके जाता है ना, 1-1 लाख रुपये 1-1 हाजी से। कभी कभी उसमें कई सीढ़ियां होती है, यानी एक आदमी जो लेकर के गया तो उसका कमीशन भी 10,000 होगा, तो अब 1,10,000 बन जाएगा उसके लिए। तो ये सब किससे कमा रहे हैं? हाजी से। किससे कमा रहे हैं? जो हज करने जाना चाह रहा है, जिसके ऊपर इस्तेआत हो गई है तो फर्ज हुआ हज, उससे कमाते हैं। फिर वहां पर जा करके भी चाहे वो वहां पे रहने का किराया हो, हज के दिनों में किराया बढ़ जाता है हरे मारा। तो अब जो किराए जो मकान के मालिक लोग हैं, होटलों के मालिक लोग हैं, वो सब की सब फायदा उठाते हैं हाजी से। जो खाने पीने की होटल हैं उनका भी वही आम दिनों में जो रेट रहता है ना खाने पीने का, वहां पर आज के दिनों में बढ़ जाता है, कोई भी जानता है इसको, हम लोग तो वहां रहे हुए देखे हुए। और जो है आप तो खुद भी गए हो, अगर उम्रा करने जो आप सीजन में उम्रा करने जाए तो अलग होता है जो है आपका ये पैकेज जो है, और रमजान में जाए तो अलग होगा, क्योंकि बढ़ता क्या है वहां पे रहने और फ्लाइट का तो वही खर्चा रहेगा, वहां पे रहने और खाने का खर्चा बढ़ जाता है। तो हर कोई हाजी से कमाता है, याद रखिए, कोई भी ये नहीं सोचता है। कहने को तो कहेंगे अल्लाह के मेहमान है, रहमान के मेहमान है, न जाने क्या क्या अलकाब से नवाज है, लेकिन इस्तिगलाली जहन ऐसा है कि हर कोई मौके से फायदा उठा करके अपनी कमाई बढ़ाना चाहता है इसमें, जिसके नतीजे में ये है कि
इस्तेतात यहां पर कब होती है, जब अच्छी खासी रकम उसके पास हो जाए, तभी माली इस्तेतात मानी जाती है, वरना मानी नहीं जाती। और कुछ हमारे अपने रस्मों रिवाज ऐसे हो गए हैं कि उन रस्मों रिवाज की वजह से भी जब तक उतनी रकम ना हो तब तक जो है वो आदमी सोचेगा नहीं कि मैं मुस्तती हो गया और मुझे जाना चाहिए और हज करना चाहिए। ये एक चीज थी, ये माली इस्तेदाद की बात थी। तीसरी जो किस्म है इस्तेदाद की, वो है रास्ते के पुरअम न होने की इस्तेदाद, यानी सफर सेफ हो। अगर सफर सेफ नहीं है, या मक्के में जाकर के मक्के में उस वक्त बदअमनी अगर है, या जो है जान वगैरह जाने का खतरा है, तो ऐसी सूरत में भी हज फर्ज नहीं होता है। ये पूरे को कहते हैं रास्ता पुरअमन हो। तो इस्तेतात सफर की, उसमें ये चीज दाखिल हो जाती है कि अगर मामला ऐसा हो जाए कि रास्ता पुरअमन नहीं है, बड़ा ही पुरखतर है और बड़ा बड़ी बदअमनी है, या वहां पर लड़ाई होने का डर है, जैसे उस जमाने में हुआ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात के बाद, जो है वो जब सिलसिला शुरू हुआ, वाक़े हर्रा वगैरह हुआ, तो उस वक्त के कुछ मसाइल हुए थे कि लोग जो है, या जो है हज्जाज और जो अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर के जो है, जो आपस में जो झड़पें हुई इनकी, जो मुकाबले हुए इनके, लड़ाइयाँ जो हुई, तो उन सब मौके पर ऐसा हुआ था, जो ये सब मसाइल हुए थे। तो अब भी अगर ऐसा कुछ डर हो कि वहाँ पर जो है जान जाने का कोई खतरा हो, इस तरह की कोई परेशानी हो, रास्ता पुरअमन ना हो, तो जब तक रास्ता पुरअमन ना हो जाए तब तक आदमी मुस्तती नहीं माना जाएगा। और इसी में ये चीज़ दाखिल है, जो आज कोरोना का मसला पेश आया था उसमें ये चीज़ दाखिल है कि चूंकि सफ़र बंद है, पुरअमन नहीं है, वहाँ तक जाने की इजाज़त नहीं है, तो आदमी को मुस्तती नहीं माना जाएगा, चाहे उसके पास कितनी ही दौलत क्यों ना हो। तो ये तीनों इस्तेतात जरूरी है हज की फर्जियत के लिए। ये है मामला, ये है जो है हज की फर्जियत की जो शर्तें थी, वो शर्तें जो हमने आपके सामने पेश कर दी, मुख्तसर अंदाज में पेश कर दी। कुछ चीज़ें हैं जो हमने खुद अपने ऊपर लागू कर ली हैं, कुछ रस्म व रिवाज में हम ऐसे जकड़ गए हैं कि उसकी वजह से भी जो असल खर्च होना चाहिए उससे कहीं ज़्यादा लोगों को इंतज़ाम करके जाना पड़ता है। उससे पहले कोई आदमी नहीं सोचता कि हज मेरे ऊपर फ़र्ज हुआ है, जो हमारी जो है रस्म व रिवाज की खामियां हैं। और हमें कोशिश करनी चाहिए कि जैसे हमने बहुत सारी चीज़ों में इस्लाह की, और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारी इस्लाहात कामयाब भी हुई हैं, और ख़ास तरीके से हमारे नौजवानों के ज़रिए से, जो कि ऐसे नौजवान जो कि जो है असरी तालीम से यानी मॉडर्न एजुकेशन वाले थे और दीन की तरफ उनका मैलान हुआ, तो उनके ज़रिए से बड़ी इस्लाहात हुई हैं, अल्लाह का फ़ज़्ल व करम है, बड़ी इस्लाहात हुई है। तो अगर वो इस सिलसिले में भी आगे बढ़ें और ये बातें ये बाकायदा उठाई जाए कि क्यों आखिर जो है हाजियों को लूटने का ये काम किया जाता है, क्यों हाजियों से कमाने का ये मिजाज बनाया गया है, इस मिजाज को क्यों ना बदला जाए और क्यों ना इसके खिलाफ आवाज उठाई जाए, चाहे वो टूर ऑपरेटर वाले हों या हज कमेटी वाले हों, सबके लिए ये बात मैं कह रहा हूं। ये भी याद रखिएगा कि हज कमेटी की तरफ से जिनको जाना होता है तो फिर उसमें कुराए में नाम आना जरूरी है, ये भी हज की इस्तेआत में दाखिल है, हज की इस्तेआत में ये दाखिल है, ये ध्यान में रख लीजिएगा कि कुराए में नाम आए, पैसा होने के बावजूद भी, सेहत होने के बावजूद भी, रास्ता पुरम न होने के बावजूद भी, क्योंकि हालात के लिहाज से जो हज को मुनज्जम करने के लिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है, ये हज को मुनज्जम करने के लिए इस तरह के कंडीशन लगाने में कोई मसला नहीं है, इसके हम कोई खिलाफ बात नहीं कर रहे हैं कि हर मुल्क के लिए कोटा बना दिया गया है कि इस मुल्क से इतने ही हाजी आ सकते हैं। तो उस कोटे का लिहाज करते हुए हज कमेटी की तरफ से जब दरख्वास्तें ज़्यादा होती हैं तो जो है कुरानदाजी के जरिए से लोगों को जो भेजा जाता है, तो जब तक कुरा में नाम नहीं आएगा इस्तेतात नहीं मानी जाएगी। लेकिन इसमें भी बड़ी जो है वो है धाधनियाँ, बहुत सी चीज़ें, जैसा मैंने अभी आपसे कहा कि पहले तो लोग ये कहते थे कि हज वालों को सब्सिडी दी जाती है, खैर अब तो ख़त्म हो गई वो, तो सब्सिडी क्या है वो, जो है सही माने में देखा जाए तो हाजियों से अच्छा खासा कमाते हैं लोग,
उतना खर्चा थोड़ी ना होता जितना जो है उनके इंतजाम के नाम पर पैसा ले लिया जाता है उनसे, वो टेंट लगाने का, इसी तरीके से जो है जो मक्के और मदीने में रहने का इंतजाम, काफी दूर, कोई इतना अच्छा इंतजाम भी नहीं, लेकिन क्या है उसी नाम पर हाजियों से कमाने का एक मिजाज बना हुआ है। और सिर्फ यही का मसला नहीं, मैंने आपसे कहा कि हत्ता कि मक्के और मदीने में जो उनके लिए रहने का इंतजाम होता है, जिनके वो घर होते हैं, जिनके होटले हैं, ये वो भी अच्छा खासा उनसे फायदा उठाते हैं। तो अगर ये मिजाज खत्म किया जाए तो हज की इस्तेआत और कम पैसे पर लोगों के लिए हज की इस्तेआत हो जाएगी, और कम पैसे पर भी लोगों के लिए हज करना मुमकिन हो जाएगा। और ये जो मदीने का दुमछल्ला जोड़ दिया गया है हाजियों के साथ की जो है, अब गए हैं तो 40 दिन रहना ही है और मदीने में भी जाकर के इतने दिन रहना है, ये जो जोड़ दिया गया है खामखा का, इसकी भी कोई जरूरत नहीं। कम से कम वक्त में हज करके घर वापस आ जाए, उतने ही की इस्तेआत, और यही काफी है। उम्रा जो है, मदीना जाना, ये हज का हिस्सा है ही नहीं से। लेकिन इसको भी जोड़ करके रखा हुआ है, इसके खिलाफ कोई बात नहीं होती, हत्ता कि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से भी कोई बात नहीं होती कि चूंकि ये हज का हिस्सा नहीं है इसलिए अगर कोई जाना चाहे तो ठीक है, वरना बाकायदा उसका नज्म किया रहता है, चाहे वो टूर वाले हों, चाहे जो है ये जो है हज कमेटी वाले हों, बाकायदा उसके लिए वो दिन मुतय्यन करके, इतने दिन जो है मक्के में, इतने दिन मदीने में, मक्के में यहाँ होटल मिलेगा, मदीने में यहाँ होटल मिलेगा, बाकायदा जो है ये मुतय्यन करके ही यहाँ से सफर करके जाते। तो ये चंद बातें थी मेरे भाइयों, दर्स जो है हमने आपके सामने इस तरह के ताल्लुक से। भी छुट्टी नहीं मिल रही है उनको, तो जब तक उनको छुट्टी नहीं मिलेगी हज उनके ऊपर फर्ज नहीं होगा। अगर वो नौकरी और वो जो है ड्यूटी उनके लिए जरूरी है, क्योंकि घर वालों का खर्चा, उनकी जिम्मेदारी उसके ऊपर फर्ज होती है, तो पहले ये मुकद्दम है हज के ऊपर, तो उसके लिए वो कोशिश करें कि छुट्टी तो मिल जाती है, वो महीना 1.5 महीने की छुट्टी मुश्किल होती है, लेकिन हफ्ता 10 दिन की छुट्टी आसानी से मिल जाती है, तो वो हफ्ता 10 दिन की छुट्टी वाले लेकर के सिर्फ मक्का जा करके हज करके वापस आ जाए, ऐसा कोई इंतजाम करके। अगर ऐसे लोग जो है, एक फ्लाइट के लोग ऐसे हो जाए अगर, तो बाकायदा जो है जा सकते हैं और आ सकते हैं, कोई मसला नहीं होगा उनके साथ। ऐसे काफी लोग हो जाए, नहीं जो है 100-200 आदमी जो है पूरे हिंदुस्तान के अगर ऐसे हो जाते हैं तो आसानी से जा सकते हैं, आ सकते हैं। जी शेख, रास्ते का पुरअमन होना, उसकी इस्तेदाद अरबी में क्या कहते हैं शेख उसे? जी जी शेख, रास्ते का पुरअमन होना, उसकी हाँ, इस्तेदाद, रास्ते उसकी का पुरअमन इस्तेदाद होना ये भी जो है जरूरी है इस्तेदाद के लिए। अगर जी शेख, रास्ते अरबी में में उसे क्या खतरा कहते है हैं शेख? तो बेहतर यही है कि आदमी न जाए, अगर जो है जा रहा है अगर, तो अपना पैसा खर्च करके जाना, फिर जो है अब वो आजकल तो पैसे भी काफी खर्च हो रहे हैं, उस जमाने अपनी सवारी थी तो ऐसा होता था कि चलो जो है देखने के लिए चले जा रहे हैं, कि ये शर्त लगा लेते थे एहराम के वक्त में कि जहां कहीं मुझे रोक दिया जाएगा, आगे जाने के लिए नहीं दिया जाएगा मुझे, वहीं से मैं वापस हो जाऊंगा। तो ये था पहले, इसको ये बाकायदा जो है हज के मसाइल में इसको जिक्र किया जाता है, इसको बाबुल एहसार कहते हैं अरबी जबान में, यानी अगर हाजी को हज करने से रोक दिया गया, चाहे वो दुश्मन की तरफ से रोक दिया गया हो या बीमारी या किसी और वजह से अगर रोक दिया गया है, रास्ते से उसे वापस होना पड़े, तो उसके भी अपने अहकाम है। तो जब हमको पहले से मालूम नहीं है या डर है लेकिन उतना नहीं है, तो अपनी सवारी थी तो जा सकते थे, अब तो वैसा मसला नहीं है ना। अगर किसी तरह का कोई मामला है खतरे का, तो आपको फ्लाइट जाएगी ही नहीं, सफर हो ही नहीं सकता, जब सफर हो ही नहीं सकता तो आप हज के लिए जा ही नहीं सकते। जी शेख, हाँ, इस्तेदाद को अरबी में क्या कहते हैं शेख? इस्तेआत, अरबिक में क्या कहते हैं शेख इसको, इस इस्तेदाद को, इस्तेआत को रास्ते का पुरअमन होना?
अल इस्तेआत तो या असल में पूरा अर्जी रास्ते बोलना का ही है, पूरा मना। आप इस्तेआत बोले तो उर्दू हो गया, उसी को वो आप कहेंगे तीसरे वाले अल इस्तेआत तो क्या हो गया, अरबी हो गया शेख, भाई, उनकी असल मुराद में अर्जी तीसरे बोलना ही किस्म है है भैया। शेख, उनकी मुराद तीसरे किस्म है। जो तीसरे किस्म आपने इस्तेआत की बयान की, उसकी अरबी इस्तिलाह क्या है? रास्ते का अच्छा पूरा अमन अच्छा होना। अल इस्तेआतुल अमानियतु। जज़ाकअल्लाह खैर शेख। शेख आपने बताया कि अगर कुरान अंदाजी में नाम नहीं निकला तो उसकी इस्तेआत में नहीं होगी, लेकिन जी अगर हाँ उसके पास इतने पैसे हैं कि वो प्राइवेट से जा सकता है टूर ऑपरेटर से, तो उसका जी हाँ मसला जी क्या हाँ होगा? हाँ अभी ये मसला है कि अगर वो प्राइवेट से जा सकता है तो फिर वो प्राइवेट से जाए, कोई मसला नहीं है। लेकिन वो जैसा कि हमने कहा कि ये सब की सब क्या है, सबके कमाने के ये हो गए हैं अभी जो है, सब सिर्फ कमाना चाहते हैं, और जो है अपनी कमाई का आदमी अगर वाकई माने में ज़रूरतमंद है, घर वालों को ज़रूरत है मुख्तलिफ चीज़ों के लिए, तो बेहतर यही है कि 1 साल और इंतजार इंतजार कर ले, और आइंदा साल अगर कुराए में नाम आ जाता है तो उसमें जाए। मैं पहले शुरू में इसलिए ये मसला बयान कर दिया आप लोगों से कि फिलफौर वाजिब या बितराखी वाजिब, असल यहीं पर वो सब चीज़ें आती हैं। तो जी अब इस वक्त है तो मेरे पास 5 लाख है और 4 लाख में टूर ऑपरेटर वाले जा रहा है तो मुझे जाना ही है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं, आइंदा साल भी जा सकते हैं, कोई मसला नहीं। जी हाँ शेख, अगर किसी के पास में जाने की इस्तेदाद के पैसे हैं लेकिन उतना ही उसके पास में जो अमाउंट है वो कर्जा है उसके ऊपर, तो उसमें तो पहले नहीं क्या होता फिर, फर्क वो पहले कर्जा अदा करे, है? अच्छा पहले कर्जा अदा करे, कर्जा अदा कर लेगा तभी वो मुस्तती माना जाएगा। लेकिन अगर वो जिसका कर्जा है वो कहता है नहीं ठीक है आप जाओ हज करके आओ, बाद में दे देना मुझे, कोई बात नहीं, अगर वो मोहलत दे रहा है तो जा सकता है हज करने, कोई मसला नहीं। मतलब लेकिन एग्रीमेंट होना जरूरी है वो। हाँ उससे वो उसकी तरफ से मोहलत देना जरूरी है, अगर वो नहीं दिया है तो उससे बात किए बगैर वो जो है लेकर के चला जाए और जो है हज कर ले लेकिन वो कर्जा रह जाए तो ये सही नहीं है। जी हाँ शेख मेरा सवाल, जो आज ये लड़कियां या मुस्तरात जॉब के लिए जाती है सऊदी या पढ़ने के लिहाज से बाहर जाती है, तो का वो ट्रैवल करना और उसके लिए क्या हुक्म है शरीयत में? ट्रैवल करने का, जी शेख, वो जी पढ़ने हाँ वो के एक लिए बड़ा जाते हैं जॉब मसला के है, वो तो लिए? मैंने इसीलिए थोड़ा सा दर्स में आज थोड़ा आप लोगों के सामने बयान ही कर दिया है, मैंने तो बयान कर दिया, शायद आप दर्स में रहे होंगे, तो जो है कि अगर रास्ते में कोई डर नहीं है, सेफ्टी है हर तरह से, तो जो है बाज़ुलमा उसको जायज़ करार देते हैं, मैंने बयान किया था आप लोगों के साथ। जी शेख, लेकिन तो जो है ये मेजॉरिटी जो है अहले इल्म की यही कहती है कि बगैर महरम के, चूंकि बगैर महरम के सफर करने से मना किया गया है, इसलिए चाहे कितनी भी सेफ्टी हो बगैर महरम के वो सफर नहीं करेगी। जी जी शेख, शेख वही कर्जे वाले मसले में एक चीज ये है कि अगर आदमी के पास कर्जा है लेकिन उसको हज कोई दूसरा आदमी करवा रहा है लेकिन पैसे नहीं दे रहा है उसको उसके, तो इस सूरत में क्या हज उसका हो जाएगा? हज दूसरा आदमी करवा रहा है। मतलब जैसे मैं हूं, जैसे मान लिया एग्जाम्पल, मेरे ऊपर कर्जा है किसी का लेकिन मुझे हज करवाने वाला कोई स्पॉन्सर दूसरा आदमी है, वो मुझे पैसा तो नहीं दे रहा हाथ में लेकिन वो मुझे हज करवा रहा है अपनी तरफ से। हाँ अच्छा वो हज का पूरा खर्चा दे रहा है, हाँ जा सकते हैं। उसमें जा सकते हैं क्या? जी हाँ अच्छा वो कर्जा जिसने दिया वो पूछेंगे भाई आप हज कैसे, तो कहना मैं तो अपना अपने खर्चे से नहीं जा रहा हूँ, दूसरा आदमी खर्चा दे रहा अच्छा है। जी हाँ शेख, कोई गुलामी की जिंदगी में अगर उसने हज कर लिया हो मालिक से अपनी देखो इजाजत लेके, जब वो आजाद मालिक के होगा, साथ ही जाकर के अगर हज कर लिया तो काफी है उसके लिए, जब वो आजाद हो गया क्या दोबारा उसको करना कोई पड़ेगा? कुछ नहीं उसके लिए कोई मसला नहीं, क्योंकि अब जो है अब मेन मसला तो सिर्फ यही था उसके हज अदा करने का, वो तो बालिग है ना, जो तकलीफ यानी मुकल्लफ होने के लिए जो शर्तें हैं बालिग होना, तो वो तो उसके पास पाई जाती है, चूंकि उसकी अपनी कोई मिल्कियत नहीं होती इसलिए वो इस्तेआत का मसला उसके लिए नहीं आता है। लेकिन अगर उसने हज कर लिया है तो हज अदा हो गया, वो खामखा ये कहना कि नहीं अब वो आजाद होने के बाद फिर से उसको हज करना पड़ेगा या हज की फर्जियत अभी साकित नहीं हुई, ये तो मैं समझता हूँ खामखा की बात है। जी हाँ शेख, कोई मक्का में ही अगर रह रहा है तो उसके लिए जादू और राहिला, क्योंकि अगर वो मक्का से हज कर रहा है तो उसको सवारी की इतनी जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जी हाँ या जी हाँ जादू और राहिला की शर्त लगाई जाए। इस तरह जो औरत मक्का में रह रही है या जो लोग औरत की महरमियत के कायल है, वो लोग यहाँ भी शर्त लगाते हैं महरम होने की? हाँ अब ये मसला ये है कि वो मक्के में उसको जाना है ना, फिर जो है आराफा और जो है मुजदलिफा, वहां से फिर मुजदलिफा वापस आना है, मीना का जो है मसला, मीना में रात गुजारने का मसला, जो मीना में रात गुजारने को वाजिब समझते हैं तो अकेली कैसे जो है वहाँ रात गुजारेंगी, सब मसाइल तो उसके लिए भी होंगे, तो बहरहाल वो सफर नहीं है इस लिहाज से, तो मैं समझता हूँ कि
शायद वो उसके लिए उतना मुश्किल नहीं है वहां पर, कोई भी शख्स जो है उसके साथ रह ले, या थोड़ी देर के लिए रात जा करके अगर वो आ जाती है फिर अपने घर में ही रह जाती है, मक्के की है तो घर में ही अपने रह सकती है, तो कोई बड़ा मसला नहीं है उसके लिए, हज कर सकती है। और ऐसी औरतों के लिए असल में महरम का मसला भी नहीं आता, जब वो जा रही है तो उसके घर वाले भी जाते हैं हज करने के लिए, यानी उनको ज्यादा महरम का मसला भी नहीं आता, वो आपको बता रहा हूँ, यानी अगर आप प्रैक्टिकल देखेंगे तो उनको आता भी नहीं है, क्योंकि कई लोग होते हैं उनके लिए कोई पाबंदी नहीं है ना मक्के वालों के लिए, वो तो अपना सब की सब चाहे तो हज करने जा सकते हैं, हर साल भी कर सकते हैं, क्योंकि रास्ता नहीं पड़ता ना इनका कि इनको चेक किया जाए कि ये पहले हज कर चुके हैं कि नहीं हज कर चुके हैं। दूसरे लोगों के लिए तो ये है कि 4 साल से पहले हज नहीं कर सकते दोबारा, तो उनको रास्ते में चेक इन पड़ती है, मक्के वालों के लिए तो ऐसा मसला नहीं होता, तो मक्के वाले हज कर सकते हैं, हज के लिए उनके लिए कोई परेशानी नहीं, उनको असल में हज इफराद का भी रहता है, हज इफराद ही करना रहता है, 3-4 दिन का मसला है सिर्फ उनका, 3-4 दिन का क्या मसला है, यौम तरविया को गए मीना, मीना से अरफा गए, अरफा से मुजदलिफा, मुजदलिफा से फिर मीना आए और हज के ये सारे काम कर लिए, फिर जो है वो जो 3 दिन रहता है जिनके यहाँ जो है मीना में रात गुजारना कोई जरूरी नहीं, तो अपना घर ही में रह करके आराम से गए कंकड़ी मार के चले आए, तो हज तो वैसे ही हो जाता है उनका, कोई उनको कोई परेशानी की बात ही नहीं है। और जो कायल भी है तो कहते हैं कि घंटा दो घंटा भी रात गुजार लेती है तो काफी है, वहां पर गए अपनी गाड़ी में ही अपने घर वालों को लेकर के वहीं गाड़ी पे रहे और जो है फिर चले आए सुबह में अपने घर में रहे आकर के सुबह में, तब भी हो जाता है। तो मक्के वाले ज्यादातर इसी तरीके से करते हैं, मेरे कहने का मतलब है कि वो लोग इसी तरीके से करते हैं जी। अब जैसे वो लोग हैं जो जिनके पास ये सब सहूलतें नहीं है, जैसे बाहर के जो काम करने वाले लोग हैं तो उनके लिए भी आसानी रहती है, जो मक्के में मीना में इसी तरीके से जो है अरफा में और मुजदलिफा में यानी हर जगह पर मीना में जो ये है मस्जिद है वो मस्जिद में ही उनका क्याम हो जाता है, उनकी रातें गुजरती रहती है, वो आते हैं वही रह जाते हैं, सिर्फ उनके लिए छुट्टी का मसला होता है। तो ये है चंद बातें, बहरहाल इसी पर आज का दर्स खत्म करते हैं और इंशाल्लाह फिर आइंदे हफ्ते नए दर्स के साथ आपसे मिलेंगे। आज का दर्स इसी पर खत्म करते हैं। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।